तब तो आप तो पर्पज पर से कोई भी चीज पकड़ेंगे ना कोई भी किताब पर्पज पर से लाइन करेंगे तो फिर आपको एक छोटा से छोटा वाक्य भी नहीं भूलेगा मगर अगर आपने हिस्ट्री की किताब पकड़ के पढ़ाना तो फिर तो कोई वाक्य याद आ जाए बड़ी बात है ठीक है फिर तो मैं ही कहूंगा दोहराई कर लो कई दर दफा पढ़ लो क्योंकि हाफजा इज नॉट द टेक्निक टू नो सीरा हाफजा जो है ना हिपो वो नहीं सीरा स्टोर करेगा यू नीट टू अंडरस्टैंड टोटली डिफरेंट पार्ट ऑफ द ब्रेन है इतना बड़ा कोड इतने बड़े सीक्वेंस में कभी याद कर सकता है कोई? अभी तक याद है सोचे यूनिक टू अंडरस्टैंड है टू डिफरेंट टेक्निकॉ कई एनीथिंग वैसे भी नहीं याद करना तो मकसद भी नहीं है बहुत आसान है ये करना कि मैं सीरा हूं तो मैं नबी इस्लाम के टाइम पे चला जाऊं और इमेजिन करूं लेकिन है मुश्किल मगर असली तरीका यह कि आप सीधा तब टाइम पे आ गई इस मौके के ऊपर आके ये सीरा हो रही है सारी की सारी आई शो यू इतना गोल्डन फार्मूला है ना ये जब उन्होंने ये मुझे बताया ना खैबर तो नहीं यहाँ पे कैसे फिट करूं मैं है तो सही वही इलाका है उधर ही उस वक्त के मामला उसी वक्त रेलिवेंट्स में आ जाते हैं हमारे वाले हालात में आप उस टाइम पे थे सोचे इस टाइम पे थे क्योंकि वही काम दोबारा करना था इस टाइम पे भी so किस तरीके से देखना है और uh, मैंने भी वही सवाल किया था जो आपकी सबके जेहन में आया होगा कि सर उस वक्त तो हालात को छोड़ते भी हालात कुछ छोड़ना इंसान वही था नफ्सियात वही थी नफ्सियात एग्जैक्ट वही भी एक्शन देना था योदियों ने भी वही करना था मस्लानियों ने भी मक्कन ने भी क्रैशियों ने भी और यू नो रोमियो ने भी कोई काम करने थे you, कर भी रही अभी भी, हाँ भी इसराइल में अभी भी ट्विटर पे जाएं जाए अभी भी खड़े होकर बैठे हुए जोधी सड़कों में बैठे हुए हैं क्या लेके बैनर खैबर वॉज योर चांस चैंस लड़का लड़कियां स्कूल के खैबर वॉज योर लास्ट चांस हमें बता रहे हैं ट्विटर पे वो सीरा हैं, उनको पता है खैबर में क्या होता है अभी मैं बताऊं 200 हजार बंदा कमरे में बैठा हुआ है हजार में से 200 को नहीं पता होगा ये क्या पता हजार को ही ना पीछे खैबर के, के? बनु नजर कौन है, है कौन? कौन खैबर का तो उनको पता है खैबर लास्ट चैंस उनके छोटे छोटे काकों को वो सीरा पढ़ के बैठे में ये इसराइल की प्राइम मिनिस्टर थी ना जो औरत उसने कहा था ना मैंने तो मुसलमानों के नबी से सीखा है कि डिफेंस स्ट्रेटजी कैसे बनानी है और ऑफेंसिव स्ट्रेटजी कैसे रकम करनी है क्यों तुम्हें नबी की एक ही निशानी और तुम्हें छोड़ गई तुम लोगों ने छोड़ दिया हमने नहीं छोड़नी वो और वो क्या वो आठ तलवारे हैं जो मेरे नबी के हजरे में लटक रही थी दीवार पे जब नबी इस्लाम का विशाल हुआ लास्ट एसेट दी ओनली एसेट एक इनहेरिटेंस उम्मत को दी है नबी इस्लाम ने कि ये नहीं छोड़नी तुमने वो पकड़ के बैठ गए और हम यहाँ पे बैठे हैं जी हम न्यूक्लियर फोर्स हैं। वो भी न्यूक्लियर फोर्स बन गए बगैर किसी कोटा प्लांट के दो मरले के तले वी इसराइल के अंदर न्यूक्लियर फोर्स बन के बैठे हैं दे नो द गेम वी आर वी आर द पीपल लेफ्ट द गेम ओके अगेन मैं अगेन जब भी सीरा का लफ्ज आता है ना मेरे अंदर फिर एक न्यूक्लियर रिएक्टर यूनिट